Hello everyone, another amazing video for all. So today we will draw a picture of rainy day. So let's start. First we draw eyes like this, circle, small circle, okay, and then like this, okay, and eyebrow complete, and then color it like this, and second eye में भी, एंड बनाएंगे हम नोज. नोज कैसे बनाएंगे? ऐसे, एंड माउथ, ओके, एंड देन मेक अ ब्यूटिफुल फेस, एंड देन हेयर लाइक दिस. हेयर बना लेंगे कंप्लीट, साइड के भी हेयर लाइक दिस, एंड यहाँ रिबन जैसा लाइक this, okay, and then draw a umbrella like this. umbrella बना लेंगे. बहुत इजी होता है ये सीन बनाना, स्टेप बाय स्टेप सीखते जाइए. ओके, umbrella हमारा रेडी. ओके, एंड देन यहाँ पे ज्वाइन करके आप ऐसे लगा दें. ओके, कंप्लीट. एंड देन हम अब बना लेंगे इसकी बॉडी लाइक दिस, एंड देन ये बन गई इसकी बॉडी. बनाएंगे लाइक दिस, ओके, एंड देन कंप्लीट. जैसे जैसे बना रही हूँ वैसे वैसे बनाइए, बहुत इजी है, बहुत जल्दी बन जाएगा. रेनी डे का कभी भी सीन बनाना. ओके, एंड देन ओके, फिर हम इसके हैंड कैसे बनाएंगे, ध्यान से देखिए. ऐसे, एंड देन ये फिंगर यहाँ पे, एंड ये ऐसे, क्योंकि इसने अम्ब्रेला को होल्ड करके रखा हुआ है तो ये ऐसे आ जाएगा. ओके, एंड देन सेकंड हैंड कहाँ से बनाएंगे? यहाँ से लाइक दिस, ओके, एंड देन हैंड फिंगर्स बनाएंगे ऐसे कंप्लीट. ओके, फिर नीचे का लास्ट में लाइक दिस, एंड देन ड्रेस बना दीजिए इसकी ऐसे, एक छोटा एक बड़ा, एक छोटा एंड एक बड़ा, ऐसे करके. ठीक है, कंप्लीट. एंड देन शूज़. शूज़ बहुत इजी है, ऐसे करके, एंड देन शूज़ बना दो. रेनी डे है तो शूज़ अच्छे लगेंगे, शूज़ बना दो. रेडी. सेकंड शूज़. ओके, ठीक है, कंप्लीट हो गया बहुत जल्दी. एंड उसके बाद थोड़ी थोड़ी ऐसी बारिश बना दो, ऐसे ऐसे करके. ओके, ऐसे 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 ऐसे. ओके, बारिश बन. सो प्लीज़ वॉच इट, लाइक, शेयर एंड कमेंट. थैंक यू.